तो आज हम सीखेंगे हल्दी वाला दूध बनाना। बहुत से लोग होते हैं दूध में सिर्फ हल्दी मिला के ऐसे पी लेते हैं, वो ऐसे नहीं होता है, वो गलत होता है। इसको हम बॉईल करके बनाते हैं। पहले दूध लेंगे 1 गिलास, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा चीनी डालेंगे और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। जी हाँ, काली मिर्च बहुत फ़ायदेमंद होती है हल्दी के साथ, इसीलिए उसको थोड़ा सा ज़रूर डालिएगा। उसको बॉईल कर लेंगे अच्छे से। 5 मिनट बॉईल करके हम इसे बंद कर देंगे और ठंडा करके छान लेंगे। सर्दी जुकाम में ये बहुत ही अच्छा होता है, लाभदायक होता है। चीनी थोड़ा सा ज़रूर डालिए अगर आपको अच्छी लगती है तो। और ये मेरा बेटा है, इसी को कफ हुआ था तो मैंने इसको थोड़ा सा बना के दिया था। मैं मिलती हूँ बाद में। बाय बाय।